अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं स्टेप बाय स्टेप विद फैसल शहजाद। फ्रेंड्स, अगर आप पहली दफ़ा प्रोफिशिएंसी टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। जी हाँ, क्योंकि मैं आपके साथ वही सेम सॉफ्टवेयर शेयर करने वाला हूँ जो कैंडिडेट से टेस्ट लेने के लिए पीपीएससी उनको फ्राहम करता है। जी हाँ, सेम सॉफ्टवेयर। ये एक टाइपिंग मास्टर है जिसमें आपका टेस्ट होगा और इसमें आप तैयारी भी कर सकते हैं। ये ना सिर्फ आपके साथ शेयर किया जाएगा बल्कि आपको इसको डाउनलोड करने का तरीका भी बताया जाएगा। आप किस तरह उसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं, डे बाय डे अपनी टाइपिंग स्पीड को बढ़ा सकते हैं और डेली बेसिस पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। दोस्तों, सॉफ्टवेयर के बारे में बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम पीएमएस, पीपीएससी, एनटीएस और ऐसी जितनी भी टेस्ट सर्विसेज हैं उनकी तैयारी के लिए अपने चैनल पे एमसीक्यूज़ डेली बेसिस पे लाते हैं, जो करंट अफेयर, जनरल नॉलेज और दीगर सब्जेक्ट्स के रिलेटेड होते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम अपने वीडियोस की तरफ बढ़ते हैं। मैं आपके साथ ये टाइपिंग मास्टर शेयर करने वाला हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो इस टाइपिंग मास्टर का नाम है टाइपिंग मास्टर 11। इसको डाउनलोड करने के लिए मैं आपको लिंक दे दूंगा। आप उस लिंक से इसको बराह रास्त आप डाउनलोड कर सकते हैं। अपने पीसी या लैपटॉप में आप इसे इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं और फ्री में इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। अभी काफ़ी दिन रहते हैं पेपर्स में, तो आपके लिए ये काफ़ी हद तक बेनिफिशियल हो सकता है। दोस्तों, आपको ये बात जहन नशीन कर लेनी चाहिए, जहन नशीन कर लेनी चाहिए कि आपका टेस्ट स्टार्ट होने से पहले आपके सामने कंप्यूटर पड़ा होगा, कीबोर्ड पड़ा होगा, तो आपको कीबोर्ड चेक करने का कहा जाएगा। सामने नोटपैड खुला होगा, आपने उसमें सारी कीज़ को चेक करना है, आया कोई की फॉल्ट तो नहीं कर रही, कीबोर्ड को कोई मसला तो नहीं है, ताकि आपके टेस्ट में कोई रुकावट ना आए और आपको कोई परेशानी ना बने। उसके बाद आपके सामने जो अभी स्क्रीन है टाइपिंग मास्टर 11 की, ये शेयर की जाएगी। टाइपिंग मास्टर ओपन करके आपको दिया जाएगा और उसमें आपने अपना नाम, नंबर और वालदियत लिखनी है, जैसे मैं लिख रहा हूँ। दोस्तों, इसमें पहले आपने रोल नंबर लिखना है, उसके बाद अपना नाम लिखना है, सन ऑफ आपने अपने वालिद का नाम लिखना है, उसके बाद आपने एंटर प्रेस कर देना है। एंटर प्रेस करने के बाद आपके सामने ये विंडो शो हो जाएगी। आपने टाइपिंग टेस्ट को क्लिक करना है। जब आप इसको क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक और विंडो शो होगी जिसमें ये 10 मिनट है सिलेक्टेड, तो आपने 5 मिनट कर लेना है। क्यों? क्योंकि आपका जो वहाँ पे टेस्ट लिया जाएगा वो टोटल उसकी ड्यूरेशन 5 मिनट होगी। तो आपने जब भी प्रैक्टिस करनी है 5 मिनट का टाइमर लगा के आपने प्रैक्टिस करनी है। तो यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पे टेक्स्ट दिए गए हैं। ये रैंडम टेक्स्ट हैं टाइपिंग मास्टर की तरफ से। आप इनको टाइपिंग के लिए तो ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं हरगिज़ रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि वहाँ पे जो पैराग्राफ दिया जाएगा जिस पे आपको टाइपिंग करनी है, आपका टेस्ट होना है, वो इनमें से नहीं होता। वो तो या तो होता है कोई करंट अफेयर जो चल रहा है उससे, या किसी न्यूज़ से रिलेटेड। पिछली दफ़ा सानिया निश्तर के एहसास प्रोग्राम जो है उसके रिलेटेड एक पैराग्राफ दिया हुआ था, और उससे पहले एक पैराग्राफ दिया गया था डॉन न्यूज़ से। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप डॉन न्यूज़ को ओपन करें, वहाँ से एक पैराग्राफ उठाएं, यहाँ पे ऐड करें। बल्कि वो मैं आपको सारा तरीका बता देता हूँ आपने कैसे ऐड करना है। उससे पहले आपको ये बता दूं कि आपका टेस्ट कैसे होगा। जैसे ही आपने 5 मिनट का टाइम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद आपको टेस्ट स्टार्ट करने के लिए कहा जाएगा। तो आपने स्टार्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप स्टार्ट के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। तो आपने यहाँ पे टाइपिंग करना स्टार्ट कर देना है। दोस्तों, मेरे पास इस वक्त कीबोर्ड नहीं है, क्योंकि मेरे पास इस वक्त लैपटॉप है, तो मैं ठीक से टाइपिंग नहीं कर सकता। तो जस्ट आपको एग्जांपल देने के लिए मैं बता रहा हूँ। ये मैं रॉन्ग जो है कीवर्ड डाल रहा हूँ बस। तो जब आपका ये टेस्ट कंप्लीट हो जाएगा, ऊपर ये 5 मिनट का टाइमर चल रहा है, ये 0 हो जाएगा, तो ऑटोमेटिकली जो पैराग्राफ बच जाएगा, आपने सारा टाइप बिल्कुल भी नहीं करना,
तो उस हिसाब से आपका रिज़ल्ट सामने आ जाएगा। जैसे आपका रिज़ल्ट सामने आएगा तो आपकी ये नेट स्पीड जो है ये काउंट होगी, यहाँ पे आपकी एक्यूरेसी आ जाएगी। ये आपकी क्रॉस स्पीड है या टाइम यूज़ है, ये ज़्यादा मैटर नहीं करता, नेट स्पीड आपकी ज़्यादा मैटर करती है। तो यहाँ तक पहुँचने के बाद आपने ये व्यू प्रिंट है, इसको आपने ऐसे क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने आपका रिज़ल्ट खुल के सामने आ जाएगा। तो इसके बाद आपने इसको सेव कर देना है या जैसे उनकी इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक आपने आगे चलना है। और यहाँ पे ये प्रिंट होगा, ये सर्टिफिकेट है आपका, यहाँ पे आपके लास्ट पे सिग्नेचर हो जाएंगे, ठीक है, ताकि ये चीज़ बावर करने के लिए कि ये आया कि ये किसी और का टेस्ट तो नहीं है जो आप दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद ये आपका जमा किया जाएगा सिग्नेचर के बाद और आपका रिज़ल्ट इसी बेस पे आएगा। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको यहाँ पे पैराग्राफ ऐड करना सिखाऊंगा और ये बताऊंगा कि आप प्रैक्टिस किस तरह कर सकते हैं। यहाँ पे गेम्स का एक सेक्शन दिया गया है, पहली वाली को छोड़ के दूसरी दोनों मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इनको ट्राई करें। यहाँ पे आप कोई भी बटन प्रेस करते हैं तो आपको ये लिखने के लिए कहा जाएगा। फ्रेंड्स, जैसे जैसे ये वर्ड आते जाएंगे आप इनको टाइपिंग करते जाएंगे और एंटर का बटन प्रेस करते जाएंगे, तो ये आपकी प्रैक्टिस यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी। इसके बाद ये दूसरा सेक्शन है, इसमें भी आप कर सकते हैं। इसमें इस तरह से गेम ये स्टार्ट हो जाएगी। आपने नीचे जो नेम लिखे हुए हैं ये आपने टाइप करते जाना है और जैसे जैसे ही आप टाइपिंग करते जाएंगे ये इसकी स्पीड इंक्रीज़ होती जाएगी, तो इस तरह आपकी स्पीड बढ़ेगी। तो फ्रेंड्स, आप बात करते हैं कि आपने टाइपिंग टेस्ट के लिए इसमें अपना टेक्स्ट कैसे ऐड करना है। तो दोस्तों, इसके लिए आपने अपना ब्राउज़र ओपन कर लेना है, आपके पास जो भी ब्राउज़र है। तो इसमें आपने डॉन न्यूज़ की जो है वेबसाइट को जो है रीच आउट करना है। वहाँ से कोई हम टेक्स्ट उठाएंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो वो कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप ला टेस्ट पे जाएंगे तो यहाँ पे इसमें आपको बहुत सारे रैंडमली न्यूज़ मिल जाएंगी। आपने किसी को भी उठा के आपने उसकी डिटेल्स देखनी है। ऐसे इस तरह से आप उसको ओपन करेंगे तो वो ओपन हो जाएगी। ये जनाब प्रेसिडेंट साहब की हमारे की एक है यहाँ पे, ये आप यहाँ से कॉपी कर लेंगे, ठीक है। कोई भी आप कर सकते हैं रैंडमली, ज़रूरी नहीं आपने ये कॉपी करनी है। तो ये मैं आपको जस्ट यही बता रहा हूँ कि आपने उसमें ऐड कैसे करना है। चलें हम ये पैराग्राफ उठा लेते हैं। तो अब इसको आपने अपने होम पेज पे आ जाना है। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे आपने न्यू करना है। न्यू के बाद आपने यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट बनाना है जिसमें टेक्स्ट डॉक्यूमेंट जो है ना आपका, आपने इसको बना लेना है। इसको बनाने के बाद आप यहाँ पे चलें, इसको हम इधर रखते हैं। ये हमने रख लिया है दोस्तों। इसका हम नाम चेंज कर लेंगे, टेक्स्ट 02 हम इसका नाम कर लेंगे। तो जो आपने वहाँ से कॉपी किया है इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे आप इसके अंदर इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। इसके बाद इसको आपने यहाँ से सेव कर देना है, ठीक है। अब आपने अपना टाइपिंग मास्टर ओपन कर लेना है और यहाँ पे ऐड पे आपने क्लिक करना है। जैसे आप ऐड पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने ये विंडो शो होगी। डेस्कटॉप आपका खुला हुआ है, यहाँ पे आपको वो मिल जाएगा। ये देखें टेक्स्ट 2 है, इसको आपने ओपन करना है। ये आपका यहाँ पे अभी ऐड हो गया है, ठीक है। ये टेक्स्ट 2 कस्टम वाला जो है आपका। उसके बाद आपने यहाँ से टाइम जो है अपना 5 मिनट सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आप स्टार्ट करेंगे। ये देखें ऊपर वही वाला पैराग्राफ जो हमने वहाँ से कॉपी किया था वही सामने आ चुका है। तो यहाँ से आप अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। मैं कैंसिल कर रहा हूँ। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ये आपने डाउनलोड कैसे करना है। तो इसके लिए जिस चैनल से आप ये वीडियो देख रहे हैं इसी चैनल को आपने ऐसे ओपन करना है, आपने बैक जाना है, ओपन करना है, वीडियो वाले सेक्शन में आना है। वीडियो वाले सेक्शन में आप आएंगे तो ये दूसरी वाली जो वीडियो है ना, इस पर आपने क्लिक करना है। जब इसको आप क्लिक करेंगे ये प्ले हो जाएगी। तो आपने इसकी डिस्क्रिप्शन देखनी है। ये देखें यहाँ पे आप मोर पे क्लिक करेंगे, डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे आपका वो लिंक पड़ा होगा जो है ना आपके टाइपिंग मास्टर का। ये देखें
यहाँ पे ये डाउनलोड टाइपिंग मास्टर 11 है जिसके बारे में आपको बताया मैंने। इसको आपने ऐसे ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपके पास ये पहला डाउनलोड नाउ, ये देख लें, इसको आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे तो ये आपका डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी, ये देख लें यहाँ पे। ठीक है, पहले मैंने डाउनलोड किया हुआ भी है, तो जब ये आपके पास डाउनलोड हो जाएगा इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। और इंस्टॉल करने के बाद आपने इसको इस्तेमाल करना है। ये बिल्कुल फ्री है, अनलिमिटेड है, आप इसको इस्तेमाल करें, अपनी प्रैक्टिस करें। और एक और काम जो आपने करना है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, ताकि हम आपके लिए ऐसी ही बेहतरीन वीडियोस लाते रहें। इसके बाद प्रोफिशेंसी के लिए आपसे MS वर्ड, MS एक्सेल और पावर पॉइंट जो है उसके हवाले से आपका टेस्ट होगा। तो वो इसमें बनाऊंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि वो वीडियो बना के प्रॉपर आपके साथ शेयर की जाए तो आप कमेंट में हमें इस बात से आगाह कीजिए, हम आपके लिए जल्द वो वीडियो लेकर आ जाएंगे और पूरी डिटेल के साथ ये तीनों की जो है वीडियो आपके साथ शेयर की जाएगी। उसके लिए ज़रूरी है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें आपको पता चले। और बाकी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप ये तमाम जो वीडियोज़ इधर पड़ी हैं आप ये ज़रूर देखिए, इनमें करंट अफेयर हैं, देखें सारी वीडियोज़ जो हैं ये बहुत ही ज़रूरी हैं, बहुत ही अहम हैं। इनमें बहुत अहम डेटा शेयर किया गया है। हम डेली बेसिस के पे करंट अफेयर, GK और दीगर जो मज़ामीन हैं उनसे रिलेटेड हम शॉर्ट वीडियोज़ अपलोड करते रहते हैं। तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने इस चैनल को विज़िट किया। थैंक यू वेरी मच। फ़ी अमानिल्लाह। अल्लाह हाफिज़।